तो वो इन्फेक्शन जो कि ड्रॉपलेट के थ्रू फैलता हो उसको ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से फैलता हुआ कम्युनिकेबल डिजीज़ कहते हैं। तो ये उनमें कौन सी बीमारियां आ जाती हैं? कॉमन कोल्ड, डिफ्थीरिया, SARS-CoV-2, ये सारे ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू फैलते हैं। जब भी हम स्नीज़ करते हैं, बात करते हैं, खांसते हैं, बातचीत करते हैं, तब ये ड्रॉपलेट्स नेज़ोफेरेंजियल सेक्रेशन और सलाइवा के थ्रू एयर में डिस्पर्स हो जाते हैं वाइल स्नीजिंग, टॉकिंग, कॉफिंग, इवन स्माइलिंग फॉर दैट मैटर। तो इसलिए भी हमें फेस मास्क जब हम खुद कॉम्प्रोमाइज्ड हों, ये सारी प्रॉब्लम हमें हो, कॉमन कोल्ड, डिफ्थीरिया एंड SARS-CoV-2 पर्टिकुलरली, एंड जो भी ड्रॉपलेट के थ्रू इन्फेक्शन हमारे स्प्रेड हो रहे हैं, मॉन्की वायरस, मॉन्की पॉक्स ड्रॉपलेट